दोस्तों, इस आदमी को एक रईसी बाप और उनकी बेटी इस बंदे को एक चैलेंज देते हैं। वह लोग कहते हैं, अगर तुम चॉकलेट से एक कंगारू बना दोगे तो तुमको मैं इनाम के तौर पर 5 लाख रुपए देंगे। वैसे तो यह बंदा बहुत सारी चीज चॉकलेट से बनाया है, इस चैलेंज को भी एक्सेप्ट कर लेता है और 5 लाख रुपए का नाम सुनकर जोश और जुनून से काम पर लग जाता है। आपको क्या लगता है, चॉकलेट से कंगारू बना पाएगा? इसको देखने से पहले आज देखते हैं, जो पिता खाना न खाकर हमारा पेट भरा है, उस पिता के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। बंदा कंगारू बना देता है और साथ में बाप बेटी का घमंड भी तोड़ देता है और 5 लाख रुपए भी ले लेता है।